हेलो फ्रेंड्स, ये है मेरा किचन गार्डन। मैं यहाँ कुछ सब्जियाँ तोड़ने आई थी और इसे हम कहते हैं पत्तू मेरे लैंग्वेज में। और ये कुछ आलू भी लेपे हैं मैंने, साथ ही बीन्स भी। मैं तोड़ रही थी पत्तू आज शाम के लिए। और साथ ही साथ मैंने कुछ मिर्ची भी तोड़े। बहुत ज़्यादा मिले मुझे तो मिर्चियाँ। साथ ही साथ मैंने तोड़े कुछ धनिया। जो मेरा छोटा भाई था वो भी मेरे सामने किचन गार्डन में कुछ बना रहा था। फिर मैंने सब्जियों को पानी देने शुरू कर दिया क्योंकि शाम का वक्त हो चुका था। किचन गार्डनिंग में मेहनत तो बहुत होती है, पर भी जब सब्जियां उगती हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और खुद से उगाई हुई सब्जियां खाने में ज़्यादा मज़ा आता है। आज के लिए इतना ही। आप सभी को बाय बाय।